पहला एक्सरसाइज से क्वेश्चन आंसर्स, ठीक है, एकांकी दूजा व्यास, देन उसके बाद में अपनी फेयर कॉपी निकाल लियो, आप अगे फिर अगे करने ने तुसी उन्हां विचों दी कोई, जिस तरह मैं तुहानू पहले ही कहा सीगा कि कोई पांच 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 अगे के लिखते जाए, ठीक है। ओके, फर्स्ट डायलॉग है, देखो, कड़ी दे गया बजे देखण नूं, पता नहीं की सिर पालिया मुंडे दे, असा तां उमरां लंघा लईआं कदे कड़ी कुड़ी की देखी, ते ना सानू ही देखणी आउंदी है, धुप्प दे हिसाब नाल सारे काम वेले सिर कर लईदे, इह हुण कड़ियां दीआं शौकीनां कड़ी देखे बिना मंजे तो नहीं उठदीआं, ठीक है। ये डायलॉग सी, जे तुसीं एकांकी चंगी तरह पढ़ी है तो तुहानू पता होएगा कि ये डायलॉग जिहड़ा है ये शब्द किस एकांकी विचों लए गए हन। पहला तो तुहानू एकांकी तां सिर्फ बेटा तुहानू एक ही है, ठीक है। सो दूजा व्या एकांकी या एकांकीकार का नाम दसो, सन सिंह सिखो, ठीक है। अच्छा, ये कड़ी किसने किसनों दित्ती सी, या ये शब्द किसने किसनों कहे सन, या कड़ी किसने किसनों दित्ती सी, अरमान? मैम ए कड़ी सुखदेव ने मनजीत नु समा देखण लई दित्ती सी, अते ए शब्द निहाल कौर ने कहे। वेरी गुड, ठीक है। इन्हां नु बच्चे तुसी अपनी फेयर कॉपी ते नहीं लिखना, ठीक है, जस्ट अपनी जिहड़ी टेक्स्ट बुक दे पिछे हुंदे ने ना ओते हल्का हल्का लिख लो कि इन्हें इन्हू कहे सीगे, राइट। सो ए शब्द जिहड़े सन ओह निहाल कौर ने अपनी नु मनजीत नु कहे सन, ਤੇ ਉਹਨੇ ਕਿਉਂ ਕਹੇ ਸਨ ਜਦੋਂ ਉਹ ਘੜੀ ਦੇ ਕੇ ਹੀ ਆਪਣਾ ਸਾਰਾ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤੇ ਘੜੀ ਕੌਣ ਦੇ ਕੇ ਗਿਆ ਸੀ, ਮਨਜੀਤ ਦਾ ਪਤੀ ਸੁਖਦੇਵ ਮਨਜੀਤ ਨੂੰ ਘੜੀ ਦੇ ਕੇ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਸਮਾਂ ਦੇਖਣ ਲਈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸਿਕਿਨ ਹੈ, ਪੜ੍ਹਨ ਬੈਠ ਗਈ ਸੀ, ਇਹ ਵੀ ਕੰਮ ਮੇਰਾ ਸੀ, ਪੜ੍ਹਾ ਦਿੱਤੀਆਂ ਹੈ ਮਾਂ ਨੇ ਚਾਰ ਅੱਖਰ ਤੇ ਦਿਖਾਉਂਦੀ ਹੈ ਸਭ ਨੂੰ ਵਿਦਵਾਨ ਬਣ ਕੇ, ਇੱਕ ਗੁਆਂਢਣ ਮਿਲ ਗਈ ਹੈ ਉਹੋ ਜਿਹੀ, ਇਹ ਸੇਮ ਉਹੀ ਵਾਲੇ ਕਿਸੇ ਕਾਂਤੀ ਵਿੱਚੋਂ ਲਏ ਗਏ ਹਨ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਰਿਪੀਟ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ। ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਕਿਸਨੇ ਕਿਸਨੂੰ ਅਤੇ ਕਦੋਂ ਕਹੇ, ਕਿਸਨੇ ਕਹੇ ਸਨ ਇਹ ਵਾਲੇ ਸ਼ਬਦ, ਅਰਸ਼ੀਨ? ਮੈਮ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਨਿਹਾਲ ਕੌਰ ਨੇ ਮਨਜੀਤ ਨੂੰ ਕਹੇ ਸੀਗੇ ਜਦੋਂ ਮੈਮ ਜਦੋਂ ਮਨਜੀਤ ਪੜ੍ਹਨ ਲਈ ਮੈਮ ਜਦੋਂ ਨਿਹਾਲ ਕੌਰ ਨੇ ਮਨਜੀਤ ਨੂੰ ਇੱਕ ਕੰਮ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਨਜੀਤ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਮਾਂ ਜੀ ਮੈਂ ਇਹ ਕੰਮ ਹੁਣੇ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨ ਹੀ ਬਹਿ ਗਈ ਸੀ ਤੇ ਤਾਂ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਨਿਹਾਲ ਕੌਰ ਨੇ ਮਨਜੀਤ ਨੂੰ ਕਹੇ ਸੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਓਕੇ, ਗੁੱਡ। ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਕਹਿਣ ਵਾਲੇ ਦਾ ਸੁਭਾਅ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਜਾਪਦਾ ਹੈ, ਸ਼ਬਦ ਨਾਲ ਨਿਹਾਲ ਕੌਰ ਨੇ ਕਹੇ ਸੀ ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਉਹਦੀ ਟੈਨਸ਼ਨ ਕਿੱਦਾਂ ਦੀ ਸੀਗੀ, ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਉਹਦਾ ਸੁਭਾਅ ਜਾਪਦਾ ਸੀ, ਗੁੱਸੇ ਨਾਲ ਹੀ ਕਹੇ ਸੀ ਉਹਨੇ, ਨੈਚੁਰਲੀ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਕਹੇ ਨਹੀਂ ਸੀਗੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ ਨਿਹਾਲ ਕੌਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸੁਭਾਅ ਹੈ ਉਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਡਾਢਾ ਕਹਿ ਲਓ ਜਾਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਗੁੱਸੇ ਵਾਲਾ ਕਹਿ ਲਓ, ਉਹਨੇ ਤਾਨੇ ਮੇਣੇ ਮਾਰਨ ਦੇ ਲਈ ਆਪਣੀ ਨੂੰ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਕਹੇ ਸਨ, ਠੀਕ ਹੈ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ, ਹਾਂ ਮੈਥੋਂ ਪੁੱਛ ਕੇ ਮੇਰੇ ਪੁੱਛਣ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਉਡੀਕਦੀ ਹੈ ਤੂੰ, ਕਹਿ ਗਈ ਹੋਵੇਗੀ ਜਾਂਦੀ ਜਾਂਦੀ, ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀ ਸਭਾ ਦੀ ਮੈਂਬਰ ਬਣਨ ਲੱਗੀ ਨੇ, ਹੋਰ ਨਵਾਂ ਢੰਗ ਕੱਢਿਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਖਸਮਾਂ ਨੂੰ ਵੱਸ ਵਿੱਚ ਕਰਨ ਦਾ, ਇਉਂ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਮੁੰਡੇ ਦੇ ਲੈਕ ਬਣ ਜਾਏਗੀ ਸਭਾ ਦੀ ਮੈਂਬਰ ਬਣ ਕੇ। ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਕਿਸਨੇ ਕਿਸ ਨੂੰ ਕਹੇ ਸਨ, ਕਿੰਨੇ ਕਹੇ ਸਨ, ਨਿਹਾਲ ਕੌਰ ਨੇ ਆਪਣੀ ਨੂਰ ਮਨਜੀਤ ਕੌਰ ਮਨਜੀਤ ਨੂੰ ਕਹੇ ਸਨ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸਿਕਿੰਡ ਹੈ, ਨਿਹਾਲ ਕੌਰ ਇਸਤਰੀਆਂ ਦੀ ਸਭਾ ਦਾ ਉਦੇਸ਼ ਕੀ ਸਮਝਦੀ ਸੀ, ਕਿ ਇਸਤਰੀ ਸਭਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਣਾਈ ਹੋਈ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿਸ ਲਈ ਬਣਾਈ ਹੋਈ ਹੈ, ਕੀ ਉਹ ਉਹਦੇ ਪੱਖ ਵਿੱਚ ਸੀ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਯੈਸ ਟੈਨ ਸੀ ਐਨੀ ਵਨ, ਠੀਕ ਹੈ। ਨਿਹਾਲ ਕੌਰ ਨੇ ਸ਼ਬਦ ਕਹੇ ਸੀ ਆਪਣੀ ਨੂੰਹ ਨੂੰ ਮਨਜੀਤ ਨੂੰ, ਪਰ ਉਹ ਕੀ ਸਮਝਦੀ ਸੀ ਕਿ ਇਸਤਰੀਆਂ ਦੇ ਇਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਉਦੇਸ਼ ਕੀ ਹੈ, ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਉਹ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤੇ ਇਸਤਰੀ ਸਭਾ ਦੇ ਹੱਕ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਉਹਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਕਿ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਔਰਤਾਂ ਨੇ ਉਹ ਕੀ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪਤੀਆਂ ਨੂੰ ਵੱਸ ਵਿੱਚ ਕਰਨ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਵਾਲੀ ਸਭਾ ਬਣਾਈ ਹੋਈ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਉਹ ਆਪਣੀ ਨੂੰਹ ਨੂੰ ਵੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਰੋਕਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਸੀ ਕਿ ਉਹ
ਇਸਤਰੀ ਸਭਾ ਦੀ ਮੈਂਬਰ ਨਾ ਬਣੇ ਤੇ ਉਹ ਗਵਾਂਢਣ ਨੂੰ ਵੀ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਹੀ ਬੁਰਾ ਭਲਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਹਿੰਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਸੀ। ਨੈਕਸਟ ਡਾਇਲੋਗ ਦੇਖੋ, ਸਬਰ ਸਬਰ ਨਾ ਕਰੀ ਜਾ ਐਵੇਂ ਮਖੌਲ ਹੀ ਜਾਣ ਲਿਆ ਇਹਨੇ ਮੈਨੂੰ, ਆਉਣ ਦੇ ਤੇਰੀ ਸਪੱਤਰ ਨੂੰ ਵਾਓ ਉਹਨੂੰ ਫੜਾ ਉੱਤੋਂ ਫੜ ਕੇ ਬਾਹਰ ਨਾ ਕੱਢ ਦੇਵਾਂ ਦੋਵਾਂ ਨੂੰ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅੱਗੇ ਇਕਾਂਗੀ ਦੂਜਾ ਵਿਆਹ ਸੰਤ ਸਿੰਘ ਸੇਖੋਂ ਦੀ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਸ਼ਬਦ ਕਿਸਨੇ ਕਿਸ ਨੂੰ ਕਹੇ, ਨਿਹਾਲ ਕੌਰ ਨੇ ਆਪਣੀ ਨੂੰ ਮਨਜੀਤ ਨੂੰ ਕਹੇ। ਕਹੇ ਕਦੋਂ ਸੀ ਇਹ ਵਾਲੇ ਸ਼ਬਦ, ਹੈ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਯਾਦ? ਨਹੀਂ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਇਹ ਵਾਲੇ ਸ਼ਬਦ ਕਿਸਨੇ ਕਿਸ ਨੂੰ ਕਹੇ ਸੀਗੇ? ਨਿਹਾਲ ਕੌਰ ਨੇ, ਕਿ ਜਦੋਂ ਉਹ ਆਪਣੀ ਜਦੋਂ ਨਿਹਾਲ ਕੌਰ ਨੂੰ ਮਨਜੀਤ ਦੱਸਦੀ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੀ ਸਕੱਤਰ ਹੈ ਉਹਨੇ ਆਉਣਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਲਈ ਕੜਾਹ ਬਣਾ ਚੁੱਕਾ, ਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤਾ ਸਾਰਾ ਨਾਮ ਬੋਲ ਤੇ ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਤੇਰੀ ਸਕੱਤਰ ਆਣੀ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਘਰੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦੇਵਾਂਗੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਤੇ ਉਹ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਦਾ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਸਲੂਕ, ਉਹ ਨਿਹਾਲ ਕੌਰ ਸਕੱਤਰ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਸਲੂਕ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਬੜਾ ਹੀ ਅਪਮਾਨ ਭਰਿਆ ਸਲੂਕ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਉਹ ਬਾਹਰ ਆਏਗੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਫੜ ਕੇ ਗੁੱਤ ਤੋਂ ਫੜ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਘਰੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦੇਵਾਂਗੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਨੈਕਸਟ, ਨਹੀਂ ਜੀ ਮਾਂ ਜੀ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਨੂੰ ਮੈਂ ਰਹੂੰ ਇੱਥੇ, ਮਾਂ ਜੀ ਨੂੰ ਮੇਰੀ ਸੇਵਾ ਬਹੁਤ ਪਸੰਦ ਆਈ ਲੱਗਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਕਿਸਨੇ ਕਿਸ ਨੂੰ ਕਹੇ, ਕਿਸਨੇ ਕਿਸ ਨੂੰ ਕਹੇ ਸੀ? ਮਨਜੀਤ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪਤੀ ਸੁਖਦੇਵ ਨੂੰ ਕਹੇ ਸਨ। ਠੀਕ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਮਨਜੀਤ ਕੀ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਸੁਖਦੇਵ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਮਾਂ ਜੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਿਹਾਲ ਕੌਰ ਹੈ ਉਹ ਸੁਖਦੇਵ ਦਾ ਦੂਸਰਾ ਵਿਆਹ ਕਰਨ ਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਤੇ ਸੁਖਦੇਵ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਦੂਸਰਾ ਵਿਆਹ ਮਾਂ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰਾ ਕਰਵਾ ਲੈਣਾ ਤੇ ਮਨਜੀਤ ਨੂੰ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਲੈ ਜਾਊਂਗਾ ਤੇ ਦੂਸਰੀ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਤੁਹਾਡੀ ਸੇਵਾ ਕਰਿਆ ਕਰੇਗੀ। ਇਸ ਲਈ ਉਹਨੇ ਇਹ ਵਾਲੇ ਸ਼ਬਦ ਕਹੇ ਸਨ। ਠੀਕ ਹੈ, ਤੇ ਉਹਦਾ ਲਹਿਜ਼ਾ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਸੀਗਾ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦਾ? ਉਹਨੇ ਮਜ਼ਾਕ ਦੇ ਵੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਨਾ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਇੱਕ ਮੁਖਾਲੀਆ ਢੰਗ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾਂ ਇੱਕ ਵਿਅੰਗ ਹੱਸਿਆ ਸੀ ਆਪਣੀ ਸੱਸ ਤੇ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ, ਤੇ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਹੀ ਮਾਂ ਜੀ ਦੋ ਚਿੱਠੀਆਂ ਪਾ ਚੁੱਕੀ ਆ ਆਪਣੀ ਧੀ ਨੂੰ, ਤਾਂ ਪੁੱਛਿਓ ਕਦੇ ਕਿੰਨਾ ਪਿਆਰ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਉਹਨੂੰ। ਠੀਕ ਹੈ, ਮਨਜੀਤ ਨੇ ਆਪਣੀ ਸੱਸ ਨੂੰ ਕਹੀ ਸੀ ਕਿਹਦੇ ਬਾਰੇ? ਸੁਖਦੇਵ ਕੌਰ ਨਿਹਾਲ ਕੌਰ ਦੀ ਕੁੜੀ ਬਾਰੇ। ਮਨਜੀਤ ਦੀ ਉਹ ਕਿਸੀ ਨਨਾਣ ਸੀ ਤੇ ਉਹਨੇ ਉਹਨੂੰ ਦੋ ਚਿੱਠੀਆਂ ਪਾ ਦਿੱਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਸਨ ਉਹਦੀ ਸੁੱਖ ਸਾਂਝ ਪੁੱਛਣ ਦੇ ਲਈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਲਾਸਟ ਹੈ, ਮਨਜੀਤ ਨੇ ਕੀ ਗੁਨਾਹ ਕੀਤਾ ਮਾਂ ਜੀ, ਤੇ ਉਸ ਵਿਚਾਰੀ ਨੇ ਕੀ ਗੁਨਾਹ ਕੀਤਾ ਜਿਹਨੂੰ ਵਿਆਹ ਕੇ ਲਿਆਈਏ ਤੇ 5 ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਮਾਰ ਦਈਏ। ਸੁਖਦੇਵ ਨੇ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਕਹੇ ਸਨ ਜਦੋਂ ਉਹਦੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਦੂਸਰਾ ਵਿਆਹ ਕਰਵਾਉਣ ਲਈ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਸ਼ਬਦਾਂ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਹੈ ਔਰ ਸਾਰਾ ਡਾਇਲੋਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਲਿਖੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਆਂਸਰਸ। ਠੀਕ ਹੈ, ਕਿ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਘਰ ਵਿੱਚ ਜੇ ਮੈਂ ਮਨਜੀਤ ਦੀ ਸੌਂਕਣ ਲਿਆ ਵਾਂ ਤੇ ਉਹਦਾ ਵੀ ਕੀ ਕਸੂਰ ਹੋਏਗਾ ਤੇ ਮਨਜੀਤ ਦਾ ਵੀ ਕੀ ਕਸੂਰ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹਦਾ ਦੂਸਰਾ ਵਿਆਹ ਕਰਨ ਦੇ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਹੋ। ਠੀਕ ਹੈ, ਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ 5 ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਮਾਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਨਿਹਾਲ ਕੌਰ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸੌਂਕਣ ਸੀ ਉਹ 5 ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋ ਗਈ ਸੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਸੋ ਇਹ ਸਨ ਬੇਟਾ ਬੈਕ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਦੇ ਕੁਸ਼ਚਨ ਆਨਸਰਸ। ਕਾਫੀ ਐਕਸਟਰਾ ਕੁਸ਼ਚਨਸ ਨੇ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਭੇਜ ਦੇਵਾਂਗੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਜਸਟ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਗੋ ਥਰੂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੋ ਜਾਈ, ਉਹ ਕੋਈ ਨਾ ਸਮਝ ਲੱਗੇਗਾ ਆਨਸਰ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛ ਲਿਓ, ਆਪਾਂ ਡਿਸਕਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਠੀਕ ਹੈ, ਯੈਸ ਅਰਸ਼ੀਨ ਮੈਮ, ਇਹ ਵਾਲੇ ਕੁਐਸਚਨਸ ਬੈਕ ਮੈਮ, ਇਹ ਵਾਲੇ ਮਤਲਬ ਪਾਠ ਅਭਿਆਸ ਵਾਲੇ ਕੁਐਸਚਨ ਸੀਗੇ ਨਾ ਜਿਹੜੇ ਚੈਪਟਰ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ? ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਉਹ ਵਾਲੇ ਮੈਮ ਮੈਮ, ਬਟ ਮੇਰੀ ਬੁੱਕ ਚ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਅਲੱਗ ਕੁਐਸਚਨ ਨੇ, ਮਤਲਬ ਇਹ ਵਾਲਾ ਤੇ ਇੱਕ ਵੀ ਕੁਐਸਚਨ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਮੇਰੀ ਬੁੱਕ ਚ। ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਕਿ ਕਿਹੜਾ ਹੈ? ਮੈਮ ਮੇਰਾ ਤੇ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਕੋਈ ਜੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਦੂਜੇ ਵਿਆਹ ਤੇ ਡਰਾਵੇ ਦਿੰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ। ਮੈਮ ਏਦਾਂ ਕੋਈ ਡਾਇਲੋਗ ਹੈ? ਫਿਰ ਉਸ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ 3 ਕੁਐਸਚਨਸ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਮੈਂ ਡਾਇਲੋਗਸ ਮਾਰੇ ਨੇ ਉਹ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਨਹੀਂ ਮੈਮ, ਇਹ ਵਾਲੇ ਫਿਰ ਮੈਮ ਤੁਸੀਂ ਸੈਂਡ ਕਰ ਦੇਣਾ। ਮੈਂ ਬੇਟਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੈਂਡ ਕਰ ਦੇਵਾਂਗੀ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਕਿਹਾ ਨਾ ਮੈਂ ਟੈਕਸਟ ਬੁੱਕ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਐਕਸਟਰਾ ਕੁਐਸਚਨਸ ਵਾਲੀ ਬੁੱਕ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਯਾ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਵਾਲੇ 1x1 ਡਾਇਲੋਗਸ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿਓ ਤੇ ਆਪਾਂ ਉਹ ਡਿਸਕਸ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਠੀਕ ਹੈ, ਸੋ ਫਸਟ ਡਾਇਲੋਗ ਦੱਸਿਓ ਅਸ਼ੀਨ। ਆਈ ਥਿੰਕ ਕੁਰਸੀ ਮੈਂ ਮੇਰਾ ਬੋਲੋ ਬੋਲੋ ਅਸ਼ੀਨ।
मेरा ता कोई जी नहीं करता, तुसी अपने पुत्र दे दूजे व्याह दे डरावे दिंदे रहने हो, पर मां जी मैं मगरों नहीं लैण वाली एडी सोखी। तुसी करो सही अपने पुत्र दा दूजा व्याह, मैं तुहाडे डर ते शहीद होके ना मर जावा। ए शब्द किसने किसनू कहे? किसने किसनू कहे सी? मनजीत ने निहाल कौर नू कहे सी ना? कहे सी जदों उहनू कहिंदी है कि मैं तेरा दूसरा विआह कर दूंगी, ते उह कहिंदी है कोई गल नहीं तुसी अपने पुत्तर दा विआह करो, मैं गांधी वांगू मौन वट धार लवांगी। ठीक है, नैक्सट बोलो। मनजीत दी सस उसनू किस गल दा डरावा दिंदी रहिंदी सी दूजे विआह दा? ठीक है, ओके, ए डायलॉग नहीं है, जस्ट सिंपल क्वेश्चन है। नहीं मैम, ए डायलॉग दा दूसरा क्वेश्चन है। ओके ओके ओके, ठीक है, नेक्स्ट। मैम से डायलॉग दा फिर थर्ड लास्ट क्वेश्चन है, सस वालों दित्ते डरावे दे संबंध विच मनजीत की आखदी है? की आखदी है? कि ओए तुसी अपने पुत्र दे दूजे विआह दे डरावे दिंदे रहने हो, बट मैं इन्नी सोखी मगरों नहीं लैणा, ते जे तुसी अपने पुत्र दा दूजा विआह कराया ते मैं मतलब डर ते शहीद होके मर जावांगी। एता भैन जी ही पैदा हुए ते बापू जी ने शायद फौजी नुक्ते तो एनी कुसंतान नु काफी ना समझिया ते दूजा विआह करवा लिया। ए शब्द किसने किसनू कहे? बाकी भी बेटा महेश केने केनू गए सी डायलॉग निहाल कौर। एक मिनट अशीन, एक मिनट जसवीर, गुरसिमर मैम आंसर देना ना। हांजी दसो। मैं शब्द सुखदेव सिंह ने अपनी पत्नी मनजीत कौर नु कहे। ठीक है, ओके गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन अशीन, गुरसिमर तुसी आंसर दोगे। बापू जी दे सरदार बनन ते परिवार विच की वादा होया? बापू जी दे सरदार बनन दे परिवार विच दो बच्चे सन, एक सुखदेव ते दूसरा उस दे वड्डे भैन जी। बापू जी दे दूजा व्याह करवाउन पिछे उना दी केड़ी सोच काम कर दी सी? फौजी सोच काम कर रही सी। ठीक है, ओके, सिर्फ इतना ही आपा लिखवांगे, फौजी सोच। ओके चलो, माड़ी सोच, फौजी सोच, ठीक है। ओके नेक्स्ट मशीन। मैम नेक्स्ट उन डायलॉग है दोबारा। ओके दोस्तों, दुखी ता है पर गल की है, दुखी दाता मेनू पता ही है, जागीरदारन ते कारती नू व्याह के तू सुख की आस रखी होनी है। ए शब्द किसने किसने कहे? ठीक है, गुरदीप सिंह ने, है ना? यस गुरसिमर, गुरदीप सिंह ने निहाल कौर नु। ठीक है, ओके गुड। नेक्स्ट जसलीन। हां जी अशीन बोलो, नेक्स्ट बोलो जरा। गुरदीप सिंह नु किस गल दा पता है? जसलीन केड़ी गल दा पता सी? गुरदीत सिंह नूं इह गल दा पता लगा कि निहाल कौर ने उसदी धी नूं जागीरदारा दे घर विआह ते उसनूं दुख तां होवेगा ही, सुख दी आस उह किद्दां रख सकदी है? जदों उहनूं कहिंदा ना कि मैं तां अपनी धी नूं जागीरदारा दे घर विआहणा नहीं सी चाहुंदा, क्योंकि उहनूं पता सीगा कि जागीरदारा दे घर कदी धी सुखी हो ही नहीं सकदी। ठीक है, नैक्सट क्वेश्चन। मैम नैक्सट हुण फिर डायलॉग नहीं। गुरदीत सिंह अनुसार उसकी धी दे दुखी होने का की कारण है? की कारण सी जसलीन? मैम गुरदीत सिंह अनुसार उसकी मां ही उसके दुखी होने का कारण सी, क्योंकि उसकी मां ने उसे जागीरदारा के घर व्याया सी। ठीक है, ओके, तो सुखी नहीं रह सकती सी। मैम हुण नेक्स्ट डायलॉग है लास्ट। नी बहू मैनू माफ करी, मैं तेरे नाल जेड़ियां दूजे व्याह दियां गल्लां कीतियां ने, मैं भुली मैं ता आप इस दूजे व्याह दा बथेरा दुख भोग चुकी हाँ, मेरी धी ते ए होनी के पाप दा फल होके बीतदी है, जेड़े बहू
मैं तेनू बोल कबोल कहे ने उना बोलां दी मैं तेतों ते वाहिगुरु तो माफी मंगदी हां। ए शब्द किसने किसनू कहे, किसने किसनू कहे सी? मैम निहाल कौर ने मनजीत को। ठीक है, नेक्स्ट की निहाल कौर, निहाल कौर अपनी नूह तो माफी क्यों मंगदी है? सिमर क्यों मंगदी है माफी? मैम क्योंकि मैम उसनू दूजे व्याह दी धमकियां दिंदी सी। निहाल कौर अपनी दीदी केड़ी होनी दी गल करदी है? वो अपने पुत्तर दे दूसरे व्याह दी गल करदी है ते होनी उसकी ती दे नाल दूसरे व्याह दे हालात बना रही है। ठीक है, राइट, बस इन्नी ही ने गुरसिमर, बैक एक्सरसाइज है क्वेश्चन आंसर्स। मैम एक और है, एक मिनट मैम, एक ये है कि हेठ लिखे पात्रां दा पात्र चित्रण करो। मैंने पूछना था सुखदेव कौर का दूसरा विवाह होना है कि सुखदेव कौर के पति का दूसरा विवाह होना? सुखदेव कौर का नहीं, ओदा पति कहता है बलवंत सिंह क्योंकि मैं अपना दूजा विआह करवा लेना है। ठीक है, सुखदेव कौर का नहीं, फिरमान ओ करवाना नहीं चाहता, उन्हें सिर्फ अपनी सास नू डरावा देने के लिए उन्हें एक सबक सिखाने के लिए चिट्ठी विच लिखा सी। ठीक है, और चिट्ठी केड़ी सी? चिट्ठी सुखदेव कौर ने अपनी हैंड राइटिंग ना लिखी सी। जदों कहिंदे आ ना तुसीं दस्तखत पहचाने होणगे, ते बाद विच उन्हें बलदेव ने बलवंत ने ਨਾਲ ਇੱਕ ਲਾਈਨ ਐਡ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਸੀਗੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਸੋ ਦੂਸਰਾ ਵਿਆਹ ਬਲਵੰਤ ਸਿੰਘ ਦਾ ਹੋਣਾ ਸੀ। ਕਲੀਅਰ ਬੇਟਾ, ਰਾਈਟ? ਜਿਹੜੇ ਪਾਤਰ ਚਿੱਤਰ ਨੇ ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਵਿਸ਼ਾ ਜਾਂ ਸਮੱਸਿਆ ਜਾਂ ਸਿਰਲੇਖ ਢੁਕਵਾਂ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਫੇਅਰ ਕਾਪੀ 'ਤੇ ਲਿਖ ਲਈਓ, ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੇ ਐਕਸਟਰਾ ਕੁਸ਼ਚਨਸ ਨੇ ਉਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੈਂਡ ਕਰ ਦਵਾਂਗੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਸੋ ਨੈਕਸਟ ਆਪਾਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਗੇਤਰ। ਕਲੀਅਰ ਹੈ? ਸੋ ਆਪਾਂ 40 ਤੱਕ ਕੀਤੇ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਹੀ 20 ਵੀ ਕਰਦੇ ਜਾਵਾਂਗੇ। ठीक है, ते फिर मंडे नूं साडी क्लास लगेगी तां आपां 75 कर लवांगे, नाल आपां फिर लैटर्स भी शुरू करांगे। ठीक है, देन फिर साडा लास्ट चैप्टर है वड्डे वडेरे। सो 41 देखो बेटा, अगे लाइन। ठीक है, 41 त्रै त्रै ठीक है या तीन। ठीक है, सो त्रै शताब्दी, त्रै शताब्दी की होंगे कि तीन साल, जिस तरह 300 साल। ठीक है, 300 साल दिवस मनाया जाता है। ठीक है, वह आप कहने त्रै शताब्दी, राइट? त्रै शताब्दी, त्रै मासक, तिरंगा भी हो सकता है, ती भी है, तीन रंग। ठीक है, तिकड़ी भी हो सकता है, तिकड़ी बोलते हैं तीन जनिया के ग्रुप नूं। त्रिकाला भी हो सकता है, काल मतलब समा, त्री मतलब शाम का समा। ठीक है, त्रिकोण भी हो सकता है, कोण है, ट्रायंगल, राइट? नेक्स्ट है दो या दो, या दो। ठीक है, दोबारा, बार बार, बार कितनी बार, दो बार। ठीक है, दोबारा, दुमुहा, दो मुहा वाला। ठीक है, दुबल्ला, दुबल्ला मतलब होता है दोनों पासे गल करन वाला या दोगला। दुहत्थड़, दुतारा, दुआनी, दुपहर, दुआबा, दुरंगा, दोगुणा, दुमेल, दुपाशिया, दुनाली, दोराहा। ठीक है,
किसी को कोई एक्स्ट्रा वर्ड आता होगा जिस तरह थोड़े कोई पुरानी बुक है अगर वो कोई एक्स्ट्रा वर्ड दिता हुआ है तो तुम मैं दस सकते हो मैं बोर्ड से लिख देवगा ठीक है। नेक्स्ट है दुर दुर बुरा ठीक है दुर मतलब बुरा दुर्घटना ठीक है दुर्घटना दुर्गंध दुर्वचन दुर्दशा दुर्जन दुर्लभ दुर्गत दुराचार दुर्वर्तो दुर्व्यवहार दुरुपयोग ठीक है ये सारे आ सकते हैं राइट। एक ना दुर है एक दूर है इन्हों दोनों के विच ना कंफ्यूज ना होयो क्योंकि जो थानू टेस्ट गया सी तो उहदे विच तुसी की कीता सी एक दो बच्चे अच्छे बच्चों ने की कीता सी थानू पेपर च पाया होया सी खाना वर्ड है ना ते तुसी उहनू आना वाले च आना पाया सी शायद ते तुसी उहनू खाना वाले च लिख दिता सीगा ठीक है तो पिछेत्तर वो पिछेत्तर सीगे हमेशा देखा करो कि केड़े वाला आया है दूर होने मात्रा का फर्क है ते मात्रा दे फर्क दे नाल हमेशा शब्द दे अर्थ बदल जाते हैं ठीक है दूर तो दूर दृष्टि दूर दर्शन दूर संचार दूर बीन दूर अंदेशी दूर वर्ती ठीक है इधरली साइड पे लिखोगे ना जरूरत है नहीं मैंने लिखा की है ना बुक है सबको ठीक है ओके। नेक्स्ट है ना मेरे दो तरीके दे एक है ना एक है ओनली नन्ना ठीक है दोनों का अर्थ है बिना ना दा भी तनी दा ना चीज ना खुश ना पाप ना मुराद ना मंजूर ठीक है और नौ है नेक्स्ट वाला 45 वाला इधर तो तुसी नन्ने नु कन्ना नहीं पाना ठीक है। कृतिका ना तो नाम मर्ज नहीं हो सकता ना लिख सकते हैं लिख सकते हो ठीक है ना मुराद हां जी ना मर्ज लिख सकते हो ओके ना न खालस न कारा न खट्टू न कर्मण न हक न जायज न लायक न बालक ठीक है इन्हां विच फिर तुसी कन्ना नहीं पाओगे जे कन्ना पा दिता तो फिर थोड़े सारे जिन्हें भी तुसी अगे पर लिखे होंगे वो गलत हो जाएंगे ठीक है। नेक्स्ट है नी नी का अर्थ भी है बिना नेक्स्ट है निर निर का अर्थ भी है बिना ठीक है। नी दा देखो निगुणा न्योटा निरोग निसंग निचक निडर निताना निगुरा निपुत्ती निधड़क निआसरा निथावा निमाणा निसफल निकम्मा निहत्था ठीक है ते निर दे काफी ने बेटा निर्मल निर्लेप निर्गुण निर्दोष निर्छल निर्संदेह निर्भौ निर्वैर ठीक है निर्मूल निर्जीव निर्लज निर्जल निराकार निरार्थक निरंजन निर्मोहिया निर्दयी निर्दानु निर्विकल काफी सारे ने ठीक है। सो तुसी इन्हां विचों दी लर्न किन्ने करने ने पेपर विच पूछे किन्ने जाणगे सिर्फ दो पर ज्यादा याद कर लियो ठीक है काफी जड़े ने ओ तुसी पिछलियां क्लासेस च भी कीते हुए ने। नेक्स्ट है 49 है निस निश या बिना निश सस्से तो बिना सस्से वाला है बिंदी है नाल ठीक है इधर अर्थ नहीं है बिना अर्थ नहीं आता
अर्थ सिर्फ थोड़ा अगेतर जो बनाया हुआ है वह सही हो जाए ता करके अर्थ दिए हुए हैं। ठीक है, निस दिन, निस्तेज, निश्चिंत या ससेकार बिंदी के नाल है निष्कपट, निष्काम। ठीक है, नेक्स्ट है निह। नेह का अर्थ भी है बिना, नेह कलंक, नेह काम, नेह चल, नेह फल। ठीक है, नेक्स्ट है नौ। नौ किदा है बिंदी ना भी थोड़े ना बिंदी भी है बिंदी तो बिना भी है दोनों तरीके दे नाल। पर इत्थे जे ए आ जावे तुहानू सपोज से तुसी ध्यान देखना है कि किथे तुसी बिंदी पानी है ते किथे बिंदी नहीं पानी है। ठीक है, नौमाही, नौ महीने वाला नवराते। ठीक है, नगज्जा, नौमी। ठीक, हुण देखो नौमी है जिस तरह असी जे उन अलग करिए तां मी दा अपना कोई मतलब नहीं बनता। ठीक है, पर फिर भी एक वह कंबाइन शब्द बन गया। मैं तुहानू पहला दस्सिया सीगा कि किसी किसी हालातों विच आपां जिहड़ा कंबाइन शब्द भी है ना उहनू भी देख लैंदे हां। ठीक है, जिस तरह हुण नौमी आ गया, राइट। जिहड़े इदां दे शब्द ने ना इन्हां नू कोशिश करो कि ना ही लिखो तां बैटर है। इदां दे शब्द लिखो जिन्हां नू आपां अगर मूल शब्द नालों अलग भी कर लईए तां वी उहदा कोई ना कोई मतलब होवे। ठीक है, चाहे वह थोड़ी बुक में लिखे हुए ने, पर ट्राई करो कि सही वाला वर्ड ही हमेशा लिखो क्योंकि पूछने तो थानू सिर्फ दो ही ने। ठीक है, नेक्स्ट है पर। पर मतलब पराया। ठीक है, या दूसरा परदेश, परोपकार, पर स्वार्थ। ठीक है, पर अधीन, पर नारी, पर लोक, पर तंत्र। आगे है परम, परमात्मा। ठीक है, पर परमात्मा की स्पेलिंग देख लियो, सही लिख लो, परम प्लस आत्मा। ठीक है, जे आप पैर विच र पा दें ना उसका मतलब हो जाता दूर, राइट। वो दूर नहीं है, आत्मा हमेशा परमात्मा के नाल ही रहती है। परम हंस, परमानंद, परमेश्वर, परमार्थ, परम ज्योत। नेक्स्ट एता परम वाला है, अगले है प्र, और एच र, प्रचलित, प्रियतन, प्रवक्ता, प्रवचन, प्रसिद्ध, परिस्थिति, प्रफुल्लत, प्रबल, प्रमुख, प्रबंध, प्रदर्शन। ठीक है, नेक्स्ट है प्रति। प्रति मतलब हर, या रोज, प्रतिदिन, हर रोज, प्रतिकूल। ठीक है, उदे अनुकूल या उत्तो विपरीत, प्रतिशक, प्रतिक्रिया। ठीक है, नेक्स्ट है पार। पार मीन्स दूर, दूसरे पासे। पार ब्रह्म, पारदर्शी, पार तारा, पारा जात या पारलौकिक। हर जो मन अगर तुसी कुछ पूछना है पुनर, पुनर की होता है दोबारा, दोबारा जिन कर देने पुनर्वास, दोबारा वास कर सकते हो, दोबारा रह सकते हो। पुनर्निर्माण, पुनर्विचार, पुनर्गठन, पुनर्मूलांकन, दोबारा एनालिसिस करना। ठीक है, पुनर्मूलांकन। अच्छा, ये अगर किसी का मीनिंग का अर्थ ना समझ लगे यू कैन आस्क। ठीक है, नेक्स्ट है प्रेम। प्रेम व्याह, प्रेम पुजारी, प्रेम रोग, प्रेम प्याला, प्रेमा भक्ति। ठीक है, जिहड़ी आपां परमात्मा दे नाल भक्ति करदे आ। नेक्स्ट है पढ़ या पर, दोनों तरीके दे नाल आ सकदा है। ठीक है, पढ़,
या बाय। एग्जामिनर ने दोनों नहीं पढ़ने, उन्हें या तो ये पढ़ना है या तो ये पढ़ना है, ठीक है। तो तुम इन दोनों के अलग अलग अगेत्र लर्न करोगे, जिस तरह पढ़ तो बन गया पड़नाना पड़दादी है ना, पड़दादा पड़नानी, ये सर पड़पोता पड़पोती, राइट। पड़पोता पड़पोती नहीं है थोड़ी बुक में लिखे हुआ है, तुम लिख सकते हो। तो पार तो हो गया परछत्ती, जी आप उपर छत दे पाते हाँ, परनाला हो गया, ठीक है। परदेस भी ये आ सकता है क्योंकि ये पर वाले ने ना, ठीक है। लास्ट जिहड़ा हुण आपां करना है 60th, बहुत बहुत मतलब बहुत बहुत कितने ने नाम वंश, ठीक है। बहु गिनती, बहु विकल्प, बहु पट्टी, बहु पक्षी, बहु मंतवी, बहु उपयोगी, बहु रंगी, ठीक है। सो 60 तक आप करांगे, बी भी आप करते जावांगे, राइट। सो मंडे और 10C थोड़े नाल है मेरी क्लास, और ट्यूजडे 10th ये नाल है, तो आप पिछेत्र जड़े ने कर लवेंगे। तो नाल बच्चे मैं तुम्हें एक लैटर लिखवा देवगी, लैटर के जिन्हें भी फॉरमैट ने ना, तुम फॉरमैट अपनी फेयर कॉपी पर जरूर लिखने के, ठीक है, क्योंकि थानू कोई भी लैटर आ सकती है। हाँ जी गुरसिमर मैम, जितने बुक में हैं उनके अलावा और आ सकते हैं कि बुक वाले आएंगे? नहीं और भी आ सकते हैं, ठीक है। किन्ने ने टोटल 76 ने, सो अगली बारी आप कंप्लीट कर लवेंगे। इस तो इलावा अगर जे तुहानू मिलते ने तो तुसी मैनू दस दिओ, जे मैनू मिलते ने फिर मैं थानू लिखवा देवांगी, ठीक है। ओके मैम। वैसे तो मैनू लगता है सफिशिएंट ने, इस तो इलावा होणगे होर नहीं, पर फिर भी अपन देख लवांगे जे मिल जाएंगे। अश्विन मैम, ए पुनर विच मैम एक शब्द आया सी पुनर मूल्यांकन, एदा की मतलब होंदा? अगर मेनु एक्स्ट्रा मिलते नहीं तो बेटा मैं असाइनमेंट के तौर पर भेज देवांगी, ठीक है। हाँ जी, होर किसी का कोई डाउट हो एना विचों दे तुसी सिर्फ 5-5-5 लिखी जाने, ठीक है। इस तरह ही जो आप पिछेत्र करांगे वो भी तुसी 5-5 लिखी जायो, राइट। और अपना बेटा काम नाल नाल ही कंप्लीट कर करके मैनू कॉपी भेजी चलो, ठीक है।